छत्तीसगढ़ में मानसून ने अपनी रफ्तार पकड़ ली है और अगले 5 दिनों में दक्षिणी और मध्य छत्तीसगढ़ के कई हिस्सों में भारी बारिश की संभावना है। मौसम विभाग ने शुक्रवार के लिए रायपुर, दुर्ग, बालोद, धमतरी, सूरजपुर, बलरामपुर, जशपुर सहित बस्तर संभाग के सभी जिलों कुल 15 जिलों में भारी बारिश का येलो अलर्ट जारी किया है। इसके अलावा बाकी अन्य जिलों में मौसम सामान्य रहेगा। पिछले 24 घंटे की बात करें तो सरगुजा संभाग के अधिकांश स्थानों पर अच्छी बारिश रिकॉर्ड की गई है। तापमान की बात करें तो गुरुवार को सबसे अधिक टेम्परेचर 35 डिग्री सेल्सियस रायपुर और सबसे कम न्यूनतम तापमान 22.2 डिग्री सेल्सियस पेंड्रा रोड में दर्ज किया गया। लेटेस्ट अपडेट्स के लिए वेब छत्तीसगढ़ को सब्सक्राइब करना न भूलें।